दोस्तों बुर्ज खलीफा पर आकाशीय बिजली गिरी तो क्या होगा? क्या बुर्ज खलीफा तहस नहस हो जाएगा? तो आज की इस वीडियो में आपको इसी के बारे में बताएंगे। बारिश का मौसम हो रहा हो और आकाश में बिजली चमक रही, तब बुर्ज खलीफा के टॉप पर लगा हुआ एक लाइटनिंग अरेस्टर जो कि आकाशीय बिजली को डिटेक्ट करता है, और इस लाइटनिंग अरेस्टर को एक छोटे से सेंसर डिवाइस से कनेक्ट किया गया है, जिसे एक छोटी सी बैटरी के थ्रू पावर मिलता है। ये सेंसर डिवाइस बारिश के मौसम में सुपरचार्ज्ड क्लाउड को डिटेक्ट करता है। तो लाइटनिंग अरेस्टर होता है वो अपने सरफेस पर अपोजिट चार्ज जनरेट करके लाइटनिंग को अपने ओर अट्रैक्ट करता है, और फिर इस रोड के थ्रू ये लाइटनिंग बुर्ज खलीफा के बाहर स्ट्रक्चर में मौजूद स्टील से बाईपास होकर अर्थ में डिस्प्यूट हो जाती है। तो अगर कभी भी बुर्ज खलीफा पर आकाशीय बिजली गिरी तो कुछ नुकसान नहीं होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा।